अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं जनाब? ठीक हैं? तो वीवर आज एक और ख़ूबसूरत किस्म का व्लॉग आपके पास पेश कर रहे हैं जी, आपकी खिदमत में बल्कि पेश कर रहे हैं जी। बारिश हुई है, ज़बरदस्त किस्म की बारिश हुई है, और बारिश के बाद नेचुरल ब्यूटी विलेज के मनाजर, क्या बात है जी, बहुत ही खूबसूरत मनाजर हैं। देखने के बाद आपने फ़ैसला करना है कि कैसे हैं। तो चलते हैं खूबसूरत व्लॉग की तरफ। पूरी वीडियो ज़रूर देखना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो आओ दिखा रहे हैं आपको रोडों के, बारिश के, दिलकश पहाड़ों के, नदी नालों के ज़बरदस्त मनाजर। अल्लाह।
है।